नमस्कार दोस्तों, मैं अखिलेश चौहान यूट्यूब गाजीपुर फंडर चैनल दोस्तों आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कैसे खेती की जाती है दोस्तों, और कैसे खेत बनाया जाता है दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये काफ़ी हार्ड मिट्टी है। ये पहले आप लोग ये खेत देख लीजिए, कैमरा में ज़रा खेत दिखा दीजिए। सुबह से हम लोग अर्ली मॉर्निंग से काम कर रहे हैं दोस्तों। इधर से देखिए दोस्तों, ये सुबह से 6 बजे से काम लग रहा है दोस्तों, और जो है अब तक 11 बज चुके हैं दोस्तों। और काफ़ी मेहनत हम लोग किए हैं, 4 जन मिल के मेहनत किए हैं दोस्तों। काफ़ी हार्ड मिट्टी है। इस मिट्टी को ट्रैक्टर वाले नहीं संभाल पा रहे हैं दोस्तों। इन लोग का ट्रैक्टर का चक्का खराब हो जा रहा है, उन लोग का हर खराब हो जा रहा है दोस्तों। तो आइए मैं दिखा रहा हूँ कैसे मिट्टी तोड़ाता है दोस्तों। देखिए वैसे खेत में तो बहुत भारी भारी बोल्डर है दोस्तों। पहले मैं बोल्डर तोड़ के दिखाता हूँ दोस्तों। इतना हार्ड बोल्डर दोस्तों, इसको तोड़ाता है दोस्तों। देखिए ये ऐसे मारेंगे तभी नहीं टूट रहा है दोस्तों। काफ़ी हार्ड है। बताइए किसानी कैसे किया जाए, खेती कैसे किया जाए दोस्तों, आप लोग आइए बताइए। इसके दोस्तों मैं इसको दोबारा इस पर प्रहार करता हूँ दोस्तों। देखिए ये अभी नहीं फूट रहा दोस्तों। ये किसान लोग ऐसे परेशान होकर दोस्तों धूप में मर मर के काम करते हैं दोस्तों, और बड़े लोग बैठ बैठ के दोस्तों कुर्सी पे कुर्सी तोड़ते हैं। तो दोस्तों देखिए, आइए मैं इसको दिखा रहा हूँ कितना हार्ड मिट्टी है दोस्तों। पहले आप लोग को पहले मिट्टी के बारे में बताऊंगा, फिर कैसे रोपनी और रोपाई होती है दोस्तों, और निराई गुड़ाई कैसे होती है मैं उसके बारे में बताऊंगा। जैसे दोस्तों मैं फरसा उठा लिया हूँ दोस्तों, और देखिए पसीना से काफ़ी भीग चुका हूँ दोस्तों। ये देख लीजिए जगह जगह मिट्टी के दाग लग रहे होंगे दोस्तों। ये माथे से पसीना आ रहा है दोस्तों। ये सुबह का ये मेरा मेहनत होता है दोस्तों खेत में। तो आप लोग को दिखा रहा हूँ दोस्तों। ये देखिए मैं इसको तोड़ रहा हूँ दोस्तों, टूटेगा नहीं मिट्टी है जल्दी। देखिए दोस्तों कितना हार्ड मिट्टी है। अब इसको ऐसे ऐसे तोड़ के दोस्तों काफ़ी मेहनत की है हम लोग। तो देखिए दोस्तों, ये हम लोग तोड़े हैं। तो आप लोग को ज़्यादा समय मैं नहीं लूँगा वीडियो बनाने में दोस्तों। तो ये हम लोग ने तोड़ा इसको, और काफ़ी हार्ड मिट्टी है दोस्तों। और इस मिट्टी को हम लोग मुलायम करके दोस्तों, आप लोग ये सामने वाला खेत देख रहे हैं दोस्तों, ये खेत काफ़ी हार्ड इसका भी मिट्टी है। ये ट्रैक्टर चल चुका है और ये इसका रोपाई हो चुका है दोस्तों। तो अब ये रोपाई होने के बाद इसमें धान उगेगा दोस्तों, जिस धान को आप लोग चावल बना के खाते हैं दोस्तों। ठीक है, आइए आओ आपको मैं दिखा रहा हूँ। कैमरा में साथ आइए मेरे, थोड़ा घबराइएगा आप लोग मत, कैमरा मैन है आपके साथ, मैं भी हूँ फरसा लेके साथ में दोस्तों। तो काफ़ी खतरनाक है दोस्तों ये किसान का जीवन। आप लोग इस चीज़ को समझिए दोस्तों, और किसान लोग को देख के सैल्यूट कीजिए दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये ट्रैक्टर आया हुआ है, खेत की जो है जुताई किया है दोस्तों, ले लगाया है। देखिए दोस्तों, ये मेसी फार्ग्यूसन ट्रैक्टर है दोस्तों, और ये 7250 DI ये काफ़ी परफेक्ट ट्रैक्टर होता है दोस्तों। ये खेती के लिए काफ़ी इसका इंजन मजबूत होता है। 7250 हार्स पावर का ट्रैक्टर। कितना सिलेंडर का भाई साहब? 3 सिलेंडर गाड़ी है। देखिए भाई साहब, ये ड्राइवर साहब हैं हमारा, अभी खेत इन्होंने जोता है। मैं अपने खेत के पास आपको लाइव दिखा रहा हूँ दोस्तों। देखिए ट्रैक्टर का ये इसको क्या बोलते हैं भाई साहब? ये रोटावेटर ट्रैक्टर है दोस्तों। ये काफ़ी अच्छा जुताई करता है खेत को, और आधुनिक खेती के लिए बहुत ही अच्छा ट्रैक्टर है। ट्रैक्टर के द्वारा देखिए दोस्तों, ये जुताई हुआ है। अब इसमें धान लगेगा दोस्तों। धान देखिए जैसे कि हमारी बड़ी माँ है, देखिए धान उठा रही हैं। इस धान को इसमें लोग ट्रांसप्लांटेशन करेंगी, मतलब इसका रोपाई करेंगे। देखिए बगुले लोग आ गए हैं दोस्तों, इसमें बगुले लोग हैं, कीड़े मकोड़े खाने के लिए आते हैं दोस्तों ये लोग। जैसे कि देखिए दोस्तों, ये धान का बीज है दोस्तों, ये उखड़ चुका है। और ये इसको बोलते हैं संडा दोस्तों। ये संडा इससे छोटा जो होता है उसको बोलते हैं बिया दोस्तों, हिंदी भाषा में, भोजपुरी भाषा में। ये तो संडा है। ये इसका पैदावार काफ़ी अच्छा होता है दोस्तों, इस पर कोई रोग नहीं लगता है, और ये काफ़ी अच्छा इसका पैदावार होता है दोस्तों। देखिए दोस्तों, खेत में पानी जा रहा है। ये बड़ी माँ है हमारे। देखिए दोस्तों, काफ़ी बुजुर्ग हो गई हैं, लेकिन खेती बाड़ी में काफ़ी एक्सपीरियंस है। सामने हमारी भाभी हैं, देखिए दोस्तों, ये काफ़ी एक्शन से खड़ी हैं, काफ़ी साउथ इंडियन मॉडल से खड़ी है दोस्तों। पानी जा रहा है, चारों तरफ खेत हो रहा है दोस्तों, और रोपनी चालू हो गया दोस्तों। तो आप लोग लाइव देख सकते हैं किस तरह रोपनी होता है दोस्तों। देखिए काफ़ी दूर दूर देखिए दोस्तों, धान लग चुका है और ट्रांसप्लांटेशन हो चुका है धान का दोस्तों। तो ये काफ़ी संघर्ष भरा जीवन होता है इन लोगों का। देखिए महिलाएं कितने परेशान हैं दोस्तों। आप लोग के पास ये धान का ये चावल जाता है दोस्तों, इतने परेशानी के बाद। कितनी हार्ड मिट्टी है आप लोग देखे ही। तो मेरा वीडियो दोस्तों अगर अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिएगा, और कमेंट कीजिएगा दोस्तों कि क्या कमियां थी मेरे में। और जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।